बहुत दूर की एक धरती पर फुसफुसाते जंगलों और चमचमाती नदियों के बीच एक यूनिकॉर्न रहती थी जिसका नाम लूना था। लूना कोई साधारण यूनिकॉर्न नहीं थी। उसकी सींग में इंद्रधनुष के सभी रंग झिलमिलाते थे और वह जादुई ताकत रखती थी जिससे फूल खिल जाते और तारे और भी चमकने लगते। एक सुनहरी सुबह जब लूना जादुई घास के मैदान में दौड़ रही थी, उसने एक हल्की दुखी आवाज सुनी। आवाज का पीछा करते हुए उसने एक नन्ही परी को देखा जिसका नाम फ्लोरा था, जो एक मशरूम पर बैठी रो रही थी। क्या हुआ नन्ही परी? लूना ने कोमलता से पूछा। फ्लोरा ने अपनी आंखें उठाईं। उसकी छोटी पंखें फड़फड़ा रही थी। मैं अपने घर का रास्ता खो चुकी हूँ। मेरे जादुई छड़ी के बिना मैं जादुई जंगल का रास्ता नहीं ढूंढ सकती। लूना ने अपना सिर झुकाया। मेरी पीठ पर चढ़ जाओ फ्लोरा, हम मिलकर तुम्हारी छड़ी ढूंढेंगे और तुम्हें घर पहुंचाएंगे। कृतज्ञता से मुस्कुराते हुए फ्लोरा लूना की पीठ पर चढ़ गई और वे चल पड़े। जैसे ही वे जंगल में गहरे गए, लूना की सींग और भी चमकने लगी, उनका रास्ता रोशन करते हुए। उन्हें एक बुद्धिमान पुराना उल्लू मिला जो एक शाखा पर बैठा था। नमस्ते लूना। नमस्ते फ्लोरा, उल्लू ने हूट किया। मैं देख रहा हूँ कि तुम एक खोज पर हो। शायद मैं मदद कर सकता हूँ। हवा ने मुझे बताया कि एक शरारती गिलहरी ने फ्लोरा की छड़ी ली और उसे सबसे ऊंचे ओक के पेड़ में छिपा दिया। लूना ने उल्लू का धन्यवाद किया और वे सबसे ऊंचे ओक के पेड़ की ओर दौड़ पड़े। पेड़ इतना ऊंचा था कि ऐसा लगता था कि यह बादलों को छू रहा है। लूना अपने पिछले पैरों पर खड़ी हो गई। अपनी गर्दन जितना फैला सकती थी उतना फैलाया, लेकिन छड़ी अभी भी पहुंच से बाहर थी। मुझे कोशिश करने दो, फ्लोरा ने कहा। वह सबसे ऊंची शाखा तक उड़ गई, उसके पंख झिलमिलाते हुए। वहां पत्तों के बीच छड़ी सुरक्षित थी। अपनी छड़ी को सुरक्षित पाकर फ्लोरा ने उसका जादू इस्तेमाल किया और फूलों का एक पुल बना दिया जो उन्हें जंगल से बाहर और उसके घर तक ले गया। जब वे पहुंचे, फ्लोरा ने लूना की ओर मुड़ी। तुम सच्ची दोस्त साबित हुई हो लूना, मैं तुम्हें कुछ खास देना चाहती हूँ। फ्लोरा ने अपनी छड़ी घुमाई और लूना के सिर पर फूलों का एक सुंदर ताज प्रकट हुआ। यह ताज तुम्हें हमारी यात्रा और दोस्ती के जादू की याद दिलाता रहेगा। लूना खुशी से चमक उठी। धन्यवाद फ्लोरा, मैं इसे हमेशा पहनूंगी। और इस तरह दिलों में खुशी और जादू भरकर लूना और फ्लोरा ने एक दूसरे से वादा किया कि वे अक्सर मिलेंगे, यह जानते हुए कि सच्चे दोस्त कभी दूर नहीं होते। और जब भी लूना अपना फूलों का ताज पहनती, आकाश में तारे और भी ज्यादा चमकने लगते। वाव!